सभी विद्यार्थियों का तिवारी एग्रीकल्चर एकेडमी में हार्दिक स्वागत है। आप सभी हमारे चैनल पर बहुत सारी सीरीज कर रहे हैं, जिनमें से आपको बीएचयू की सीरीज कराई जा रही है, जिसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कराए जा रहे हैं तिवारी सर के द्वारा। इसके अलावा आपको एक सीरीज कराई जा रही है जिसमें हमने आपको 30-30 क्वेश्चन करके 6 लेक्चर अब तक दे चुके हैं। हम 30-30 क्वेश्चन करके एग्रीकल्चर के प्रीवियस ईयर में पूछे गए सभी के सभी क्वेश्चन, और वो सारे क्वेश्चन आईसीएआर, बीएचयू और यूपी कैडेट में पूछे जा चुके हैं। ठीक है, इसके बाद मैं आपको बता दूं कि जिन लोगों ने अभी तक हमारे क्रैश कोर्स में एडमिशन नहीं लिया है, ऑनलाइन बैचेस को ज्वाइन नहीं किया है, वो सभी लोग ये जो आपको नंबर दिया गया है यहाँ पर ऊपर 9235126064, इस पर आप व्हाट्सएप करिए और आप क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। बेस्ट स्टडी मटेरियल आपको जो प्रोवाइड कराया जा रहा है वो क्रैश कोर्स में। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल पर भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पर भी बहुत सारा स्टडी मटेरियल पड़ा हुआ है। इतने फ्री लेक्चर्स देखने के बाद आप खुद डिसीजन ले पाएंगे कि आपको क्रैश कोर्स जो है वो ज्वाइन करना है या नहीं करना है। आपको टेलीग्राम पे जाना है बच्चों, वहां पर आपको तिवारी एग्रीकल्चर एकेडमी सर्च करना है और वहां पे ज्वाइन करना है। वहां ऑलरेडी इतने नोट्स पड़े हैं कि आप अगर उन्हें पढ़ेंगे तो आपको कम से कम हफ्ते 15 दिन तो उसी को खत्म करने में लग जाएगा। ठीक है, तो अपनी बात खत्म करते हैं यहीं पर। और आज जो हम देखने वाले हैं, आज देखने वाले हैं हम लोग गाय, भैंस, भेड़ और बकरी की जो नस्लें होती हैं, इनको देखेंगे कि कौन कौन सी नस्लें होती हैं, इनमें सब में इंडिविजुअल अलग अलग, और उन्हें हम किस माध्यम से याद रख सकते हैं, क्या क्या ट्रिक होंगी, वो सब कुछ हम डिस्कस करेंगे पूरे लेक्चर में। तो उम्मीद है कि आप खुद भी पढ़ेंगे इसे और अपने साथियों, संगी साथियों सभी को इसे शेयर करेंगे। ठीक है, और भी अपने दोस्तों को बताएंगे कि ये तिवारी एग्रीकल्चर एकेडमी के टेलीग्राम चैनल को वो भी ज्वाइन करें, क्योंकि वहां फ्री ऑफ कॉस्ट आपको नोट्स प्रोवाइड कराए जा रहे हैं ना। बहुत सारी पीडीएफ्स पड़ी हैं एग्रीकल्चर की, जिसमें आपको एग्रोनॉमी, हॉर्टिकल्चर और बायोलॉजी, केमिस्ट्री सब कुछ मिक्स लेक्चर्स आपको वहां पे पीडीएफ मिल जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना लेक्चर। चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। जिन लोगों ने अभी नंबर नहीं लिखा था, वहां पर साफ क्लियर नहीं दिख रहा था, वो यहां पर एक बार देख लीजिए कि 9235126064, यहां पर आपको क्लियरली नंबर दिख रहा होगा ये। तो इसी नंबर पर आपको व्हाट्सएप करना है ज्वाइन लिखकर। आपको यूपी कैडेट का बैच ज्वाइन करना है या फिर आईसीआर या बीएचयू, ये भी आपको उसमें लिखना होगा, और अपना नाम और जिला भी। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए, गायों की नस्लों के बारे में हम लोग देखेंगे, गायों की नस्लों के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। पढ़ना ऐसे है कि आपको आंख बंद करते ही सब कुछ याद हो जाए, आप फील कर सको कि हाँ कौन कौन सी नस्लें होती हैं। आप जब लेक्चर कंप्लीट हो तो आपको सब कुछ याद रहे। ठीक है, तो हम लोग यहां पर देखेंगे कि एक लड़का था, एक छोटी सी स्टोरी है 5 मिनट की। सबसे पहले मैं बताऊंगा, उसके बाद आपको उसी से रिलेट करके आपको ट्रिक आपको याद हो जाएगी। ठीक है, सबसे पहले देखिए कि एक लड़का था, इसका नाम जो था वो क्या नाम था, इसका नाम था हरी। ठीक है, इस लड़के का क्या नाम था, इस लड़के का नाम हरी, टी शर्ट पहना हुआ है, इसका नाम है हरी। अब ये अपने घर से साइकिल लेके निकलता है, अपने मामा जी के यहाँ जा रहा होता है। ठीक है, अपने मामा के यहाँ जा रहा होता है, और इसके पीछे साइकिल पे क्या लाद दिया जाता है, ये साइकिल पे एक मेवे की पेटी लाद दी जाती है ना। मेवे की एक इसके साइकिल पे पेटी लाद देते हैं। तो अब माता पिता हमेशा आपको सलाह देते हैं जैसे, लेकिन आप लोग उनकी सलाह नहीं मानते हो, वैसे ही इसने भी अपने माता पिता की सलाह नहीं मानी, है ना। इसने क्या कहा कि मैं मेवे की पेटी को बांधूंगा नहीं साइकिल में, मैं ऐसे ही लेके जाऊंगा। तो माता पिता ने कहा कि नहीं, गिर जाएगी, बांध लो। इसने कहा नहीं बांधूंगा, तो ये अपना बांध के ऐसे ही वहां रख के साइकिल के पीछे चल दिया। तो यहां पर देखिए आपकी जो ट्रिक बन रही है वो ये बन रही है, मेव हरी का सारा माल गिरना था। आप समझ गए होंगे बात कि मेव हरी का सारा माल क्या होना था, गिरना था। क्यों गिरना था, क्योंकि उसने अपने माता पिता की सलाह नहीं मानी, है ना। जैसे अभी बच्चे बहुत सारे सलाह नहीं मान रहे हैं, लोगों से कहा जा रहा है कि ऑफलाइन बैचेज नहीं चलेंगे, ऑनलाइन बैच ही आप ज्वाइन करिए, ऑनलाइन ही पढ़ाई का अच्छा माध्यम है। लेकिन वो कह रहे हैं कि नहीं, मैं तो ऑफलाइन ही पढ़ूंगा, और उनका समय निकल जाएगा, फिर उनका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, है ना। तो देखिए यहां पर लिखा है मेव हरी का सारा माल गिरना था। ठीक, यानी कि जो मेव है, मेवे से भरी हुई जो बक्सा था उसके साइकिल पे लदा हुआ, वो सारा माल गिरना ही था। तो इससे आपकी यहां पर ट्रिक बनती है कि मेव हरी का सारा माल गिरना था। अब देखते हैं गायों की कौन कौन सी प्रजातियां इस एक वाक्य से निकल पा रही हैं। मेव हरी का सारा माल गिरना था, इससे कौन कौन सी प्रजाति निकल रही है। देखिए, मेव से आपको याद रखना है कि मेव से मेवाती एक प्रजाति, एक नस्ल कौन सी होती है गाय की, मेवाती। आपको याद रहेगा बच्चों, मेव से मेवाती। इसे 2-3 बार बोलिए वीडियो को रोककर, मेव से मेवाती, मेव से मेवाती। इसके बाद हरी, मेव हरी, हरी मतलब हरियाणवी, हरियाणवी, है ना, ये एक नस्ल होती है गाय की, हरियाणवी। और मेव हरी का सारा माल, का सारा माल। तो अब देखिए, का से क्या हो जाएगा, काकरेज। का से क्या हो जाएगा, काकरेज। का से काकरेज। इसके बाद मेव हरी का हम लोगों ने देख लिया। सा से हो जाएगा संचौरी, सा से क्या हो जाएगा, संचौरी। रा से हो जाएगा राठी, यानी मे से मेवाती, हा से क्या, हरी,
हरियाणवी, का से काकरेज, सा से संचौरी, रा से राठी और माल, माल से क्या हो जाएगा मालवी, माल से मालवी और गिर से एक नस्ल होती है गाय की गिर, तो सेम टू सेम है ना। यहां पर गिर लिखा है, ये देखिए गिरना हमने बताया था गिरना, तो यहां पर गिर अलग नस्ल है, आपको पता होने चाहिए। गाय की एक नस्ल होती है गिर, और जो ना है यहां पर जो ना है, ना से होता है नागौरी, ना से क्या होता है नागौरी नस्ल, ठीक है, ना से नागौरी नस्ल, ठीक। और था से होता है थापरकर नस्ल, ठीक है, थापरकर, ठीक है, थापरकर, तो आपको था से याद रखना है थापरकर। इसके अलावा तो आपको ये कंप्लीट हो गई सारी जो गायों की नस्लें होती हैं, कौन कौन सी। मेव हरी का सारा माल गिरना था, आपको याद रहेगा, बच्चा हरी टी शर्ट पहन के जा रहा होता है अपने मामा के यहाँ, माल साइकिल पर, उसे मेवा जो है मेवे से भरी पेटी रखनी थी, लेकिन पेटी बांधता नहीं है, माता पिता की बात नहीं मानता, तो क्या होना था, मेव हरी का सारा माल आगे चल के गिरना ही था, और वो पेटी जो है उससे साइकिल से क्या हो गई, ये देखिए यहां पर गिर गई, ठीक। तो मेव से मेवाती, हरी से हरियाणवी, का से काकरेज, सा से संचौरी, रा से राठी, माल से मालवी, गिर से गिर जो नस्ल होती है गाय की, और ना से नागौरी, था से थापरकर। आप एक सादा पेज लीजिए, A4 पन्ना लीजिए कॉपी का रजिस्टर का, इसी लाइन को 5 बार लिखिए, इसी वाक्य को 5 बार लिखिए। ये सारी की सारी नस्लें आप एक बार देख के लिखिए, बाकी 4 बार बिना देखे लिखिए। आपको अपने आप बस ऐसे बोलना है, मेव हरी का सारा माल गिरना था, मेव हरी का सारा माल गिरना था। आप ऐसे गाने गाते हुए घूमते रहिए, खेलते रहिए अपना, है ना, अपने आप आपको सारी नस्लें क्या होंगी, अपने आप सारी नस्लें याद होती जाएंगी, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग बच्चों, आगे देखते हैं किसकी नस्ल है, भैंस की नस्ल। यहां पर किसकी नस्ल दी हुई है, भैंस की नस्लों के बारे में आपको दिया हुआ है। तो देखिए भैंस की नस्लें दी हुई हैं, तो इसमें भी आपको एक स्टोरी बताऊंगा, 2 मिनट लगेगा बस, इसके बाद हम देखेंगे कि कौन कौन सी इसमें नस्लें होती हैं। अब देखिए जब आप छोटे थे, है ना, जब आप छोटे थे और गांव में रहा करते थे, गांव में ही रहते हैं अभी भी बहुत सारे बच्चे, जैसे गांव में रहते हैं, तो एक गिटार सा लेके मान लीजिए बजा रहे हैं, तो यहां पर आपकी जो ट्रिक है वो है मुन्ना बजा सुर में, मतलब उसने सुर में जो है वो गिटार को बजाया, है ना, मुन्ना बजा सुर में, मतलब आप गिटार लेके मान लीजिए बैठे हुए थे, आपके पापा आपसे क्या कह रहे हैं, आपके पापा कह रहे हैं कि मुन्ना जरा गिटार बजा सुर में, है ना, आपके पिताजी कह रहे हैं कि मुन्ना जरा गिटार बजा सुर में, तो आपने चालू कर दिया मुन्ना बजा सुर में, तो मुन्ना ने क्या किया, बजा दिया सुर में गिटार को, ठीक। अब यहां से देखिए क्या बनती है ट्रिक आपकी, मुन्ना, मुन्ना यानी मां से आपको पता है कि एक भैंस होती है कौन सी, मुर्रा नस्ल की, इसकी एक भैंस की नस्ल कौन सी है, मुर्रा, आपको याद रखना है, मुन्ना बजा सुर में, मां से मुंह से मुर्रा, ना से क्या नागपुरी, ना से नागपुरी, और बजा, बजा से बा से क्या हो जाएगा बदावरी, बा से क्या हो जाएगा बदाबरी, बा से ये लिखा हुआ है बदाबरी, बा से बदावरी, या फिर इसे क्या कहते हैं भदावरी भी कहते हैं, इसे कौन सी नस्ल कहते हैं, भदावरी, यहां पर इसे ऐसे लिखते हैं भदावरी, इसे कहते हैं भदावरी नस्ल, ठीक है, भदावरी। इसके बाद जा से क्या हो जाएगा, यहां पर जा से क्या हो जाएगा जाफराबादी, जाफराबादी, ठीक है। सुर से आपको याद रखना है सुरती, एक नस्ल होती है गाय की, ये एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है बच्चों, नस्ल से एक क्वेश्चन एक भैंस का आता है ही आता है, याद रखिएगा। इन 4 के बता रहे हैं हम, गाय भैंस भेड़ बकरी, इन चारों में से कम 2 क्वेश्चन आपका आना है एग्जाम में, याद रखिएगा। देखिए जा से जाफराबादी, सुर से आपका सुरती, और में से लास्ट में क्या है महसाना, ये तो लास्ट ईयर पूछा गया क्वेश्चन है, तो कैसे याद रखना है आपको, मुन्ना बजा सुर में, मुर्रा, नागपुरी, भदावरी, जा से जाफराबादी, सुर से सुरती, और में से महसाना, ठीक है, में से महसाना। तो ये सारी ट्रिक हैं, आपको इनको लिखना है, याद करते रहना है, और सुर से एकदम गाना है इसको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बच्चों, आगे बढ़ते हैं, तीसरी देखते हैं हम लोग, भेड़ों की नस्ल के बारे में देखते हैं, भेड़ों की नस्ल के बारे में देखते हैं। और जिन लोगों ने अभी ज्वाइन नहीं किया है ये कोर्स ICAR BHU यूपी कैडेट वाला, तो इस नंबर पे व्हाट्सएप करिएगा, आप 9235 1260 64, ठीक है। आगे देखिए, यहां पर देखिए भेड़ों की नस्लों के बारे में दिया हुआ है। अब देखिए यहां पर भेड़ों की थोड़ा सा स्टोरी समझते हैं। यहां पर 3 भेड़ें थी, यहां पर आपको दिख रहा है कि 2 कैसी हैं, ये 2 तो सांवली हैं थोड़ा, है ना, एक इसमें कैसी है गोरी टाइप की है। तो ये आपस में तीनों क्या करती थी, लड़ाई किया करती थी, ये सब आपस में एक साथ एक जगह नहीं रहती थी कभी,
है ना। और ये जो इनका यहाँ पर जो ये बड़ी वाली है, ये क्या है, इस छोटी वाली का कौन है, ये मामा है। ये छोटी वाली का कौन है, ये इसका मामा है। तो ये मामा की जिम्मेदारी होती थी कि इन दोनों को अलग रखना है और इनको अलग रखना है ना। इनको अलग रखना है, जो सांवले हैं इनको अलग और गोरे वाले को अलग, क्योंकि ये लोग बहुत लड़ाई किया करते थे। तो आपको याद रखना है कि दोनों को अलग अलग रखना है, इनका मामा का काम होता था। तो एक दिन इसने छोटे वाले ने क्या कहा, इसने छोटे वाले ने अपने मामा से कहा, मामा बाग में सोना है, मामा बाग में सोना है। इसको वहां बाग में क्यों सोना था, क्योंकि बाग में सोने को किसको मिलता था, चोखो और पूजे को। इसमें से जो ये सांवला वाला एक है, इसका नाम था चोखो, और इस वाले का जो नाम था वो था क्या, पूजे। इस वाले का क्या नाम था, पूजे। तो ये चोखो और पूजे हमेशा मजे से बिल्कुल बाग में सोया करते थे, आम के बगीचे में एकदम, है ना, बढ़िया। तो इसने भी कहा अपने मामा से कि मामा हमको भी क्या करना है, बाग में सोना है, चोखो पूजे के साथ, के साथ। ठीक है, तो जो यहां पर के साथ रहेगा ये कैसा रहेगा, के साथ। के साथ आपका यहां पर साइलेंट रहेगा। ठीक, इससे हमें कोई मतलब नहीं है, बस हम ट्रिक बना रहे हैं एक, ताकि आपको ये चीजें सारी याद रहे। ठीक, तो देखिए यहां पर लिखा है मामा बाग में सोना है, चोखो पूजे के साथ। आप बात समझ गए होंगे कि छोटे वाले ने मामा से बोला मामा बाग में सोना है, चोखो और पूजे के साथ में। बस काम खत्म। आप अब आराम से भेड़ की सारी ट्रिक्स आराम से इससे याद रख पाएंगे। देखिए इसमें मां से क्या है, मां से है मारवाड़ी। मां से एक मारवाड़ी नस्ल होती है, मारवाड़ी भेड़ की एक नस्ल का क्या नाम है, मारवाड़ी। दूसरी मां से क्या होती है, मलपुरी, दूसरी है मलपुरी। तीसरी बाग, आपको पता है मामा बाग, बा से बागड़ी, और यहां पर गा होगा, यहां पर सही इसे कर लीजिएगा, यहां पर जो ये वाला में लिखा हुआ है यहां पर गा है। ठीक है, तो यहां से गमरा। ठीक है, मामा बाग, मारवाड़ी, मलपुरी, बागड़ी, गमरा। आपको ऐसे बोलना है, मामा बाग, मामा बाग, मामा बाग, मारवाड़ी, मलपुरी, बागड़ी, गमरा, मारवाड़ी, मलपुरी, बागड़ी और गमरा। कई बार इसे बोलेंगे आप। और ट्रिक याद रखिए, ये जो ट्रिक का वाक्य है इसी से आप सारी की सारी नस्लें याद रख पाएंगे एक साथ, वरना बहुत कंफ्यूजन होता है, इसमें मिक्स हो जाता है सब इधर का उधर, है ना। तो देखिए आगे देखिए, सोना, सोना से आपका ये बन रहा है, सोना से सोनाली, सोनाली, और ना से क्या है, नाली। ठीक है, तो ये आपकी दो नस्लें हैं। हा को यहां पर जो लिखा हुआ है, हा को यहां पर क्या करना है, इग्नोर करना है। हा को यहां पर इग्नोर करना है, लिखा हुआ है, हा को इग्नोर करना है। इसके बाद चोखो पूजे, चो से क्या हो जाएगा, चोकला। चो से होती है एक नस्ल चोकला, और खो से होती है खेराड़ी, है ना। खो से क्या होती है, खेराली नस्ल, खेराड़ी, है ना, खेराड़ी। और इसके बाद पूजे, पूजे से है पूगल, पू से है पूगल, और जे से है जैसलमेर नस्ल। ठीक है, जे से है जैसलमेर नस्ल। तो एक बार शुरू से हम लोग फिर से देखेंगे, मामा, मारवाड़ी और मलपुरी, बाग, बा से बागड़ी, गा से गमरा, सोना, सोना से सो से सोनाली, और ना से नाली, और है को यहां इग्नोर करना है, सोना है। इसके बाद क्या था, चोखो और पूजे, चोखो, चो से चोकला, खो से खिराड़ी। ठीक, इसके बाद देखिए क्या है, पूजे, पूगल, जैसे जैसलमेर। ठीक, तो ये इसकी भेड़ों की सारी नस्लें आप लोगों ने देख ली। ठीक है, कंप्लीट। ये इसमें से एक नस्ल आपको एग्जाम में पूछी जाएगी, आपको गलत नहीं करके आना है। जब भी ये सारे वर्ड आएंगे ना आपके सामने, वहां पे मान लीजिए कि मारवाड़ी आ गया, तो आपको मां दिखते ही आपको क्लियर हो जाएगा कि हाँ आपने इसे पढ़ रखा है। ठीक, अगर लिख के प्रैक्टिस कर लेंगे तब तो और बढ़िया रहेगा। ठीक है, अब बच्चों हम लोग देखेंगे बकरी की नस्लें। बकरी की नस्लें हम लोग देखेंगे कि बकरी की कौन कौन सी नस्लें पाई जाती है, बकरी की कौन कौन सी नस्लें पाई जाती है। तो यहां पर देखिए, यहां पर लिखा हुआ है, यहां पर लिखा है क्या, कि अजब सी मार सोलों पर, अजब सी मार सोलों पर। ठीक है, तो देखिए अजब सी मार सोलों पर लिखा हुआ है, इसमें आपको एक बकरी बनी हुई दिख रही है, और यहां पर क्या दिख रहा है, एक पत्थर दिख रहा है, एक यहां पर त्रिभुजाकार एक पत्थर दिख रहा है। एक बार क्या होता है कि बकरी थोड़ा सा पागल टाइप की होती है, उसे लगता है कि इसी पत्थर के बीच से जो है, ये आपने एक स्टोरी सुनी होगी कि बिहार के दशरथ मांझी थे, उन्होंने पहाड़ काट के रास्ता बना दिया था, है ना। बकरी खुद में वही फील कर रही थी, है ना, बकरी खुद में वही फील कर रही थी कि मैं इसी के ऊपर से ही जाऊंगी रास्ता बना के, वरना नहीं जा पाऊंगी। तो बकरी ने क्या किया, उस पे पत्थर पे अजब सी मार मारना चालू कर दी। बकरी ने अपनी सींगे, आप इसकी ये सींगे दिख रही हैं आपको नुकीली सी, इसने क्या किया, अजब सी मार मारना चालू कर दिया। कैसे, किस पे, सेलों पर। यहां सेलों लिखा है, आपको सेल समझना है, मतलब पत्थर। तो इसने मारना चालू कर दिया, यानी अजब सी मार मारी इसने सेलों पर। तो यहां पर देखिए कि कौन कौन सी किस्में इसकी नस्लें निकल कर आती हैं बकरी की। देखिए अजब,
अजब, आ से मतलब अलबरी, आ से क्या मतलब है इसका, आ से मतलब है अलबरी, जा से मतलब है जमुना परी, जमुना परी, बा से मतलब है बारबरी, बारबरी, है ना, जमुना पारी भी कहा जाता है इसे। अलबरी, आ से अलबरी, जा से जमुना पारी, बा से बारबरी, सी से सिरोही, अजब सी मार, मैंने बताया अजब सी मार सैलों पर, आपको ऐसे याद रखना है, अजब सी मार सैलों पर। तो अलबरी, जमुना परी, बारबरी, सी से सिरोही, सी से क्या है, सी से है सिरोही। इसके बाद क्या है, मार, इसके बाद क्या लिखा है, अजब सी मार, मार से आपको याद रखना है मारवाड़ी, मां से मारवाड़ी, मार से मारवाड़ी, याद रहेगा आप सबको। सैलों पर, शैलों पर, यहां से लिखा है से शेखवरी, शेखवरी, शेखवरी। इसके बाद लो से क्या होता है, लोही, लो से क्या होता है, लोही नस्ल। ठीक है, ये सारी नस्लें हैं बच्चों, उन्हें याद रखना है आपको। से शेखवरी, शेखावरी, और लो से लोही। पर से क्या हो जाएगा, पर से हो जाएगा पर्वतसरी, पर्वतसरी, है ना, पर्वतसरी। आपको आसानी से याद रहेगा जब आप ये स्टोरी याद रखोगे ना, आप सोच लो कि ये पर्वत है कोई बहुत बड़ा, पर्वतसरी, है ना, बकरी ने मारा था इस पे ना, पर्वतसरी, अजब सी मार सैलो पर। तो अब आपको बच्चों याद रखना है ये सारी की सारी नस्लें, क्या याद रखना है, अजब सी मार सैलों पर, अलबरी, जमुनापारी, बारबरी, सिरोही, मारवाड़ी, शेखवरी, लोही, पर्वतसरी, है ना। ऐसे करके आपको स्टोरी गाने की तरह याद रखना है पूरा, जैसे आप गाना सुनते हो ना कोई याद हो जाता है 5 मिनट में, वैसे ही इस वीडियो को कम से कम सबसे पहले तो 3 बार देखना सब लोग। 3 बार देखने के बाद आपको सब कुछ दिमाग में फिक्स हो जाएगा। अजब सी मार सैलों पर, ये हो गया आपका क्या, बकरी की नस्लें हम लोगों ने देख लिया। भेड़ों की क्या देख ली, मामा बाग में सोना है चोखो पूजे के साथ। इससे आपकी सारी की सारी नस्लें यहां पे क्लियर हो जाएंगी, मारवाड़ी, मलपुरी, बागड़ी, गमरा, सोनाड़ी, नाली, चोकला, खिराड़ी, और इसके बाद पूगल और जैसलमेर। ठीक है, एक बार रिवाइज करा दे रहे हैं। इसके बाद भैंस की आपने देख ली, मुन्ना बजा सुर में गाना, है ना, मुन्ना बजा सुर में, तो मुन्ना से मुंह, मुर्रा, नागपुरी, बदावरी, जाफराबादी, ये भदावरी, भदावरी मैंने बताया था, बदावरी नहीं भदावरी, यहां पे भा हो जाएगा। सुर से सुरती, में से महसाना, और इसके पहले क्या था, गाय की नस्लें बताई थी। मेव हरी का सारा माल गिरना था, क्यों गिरना था, क्योंकि इसने बांधा नहीं था इसको, है ना। तो ये थी बच्चों ट्रिक, और उम्मीद है कि आप सबको बहुत ज्यादा पसंद आई होगी। इसके बाद हम लोग अभी एग्रीकल्चर के कुछ क्वेश्चंस देखेंगे, आप सभी पढ़ते रहिए इसे, अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए। और जो भी ऑफलाइन बैचेस अभी तक आप सब उम्मीद में है कि चलेगा ICAR BHU के लिए, समझिए कि इस बार कोरोना महामारी की वजह से आपने अगर हल्की सी मेहनत कर दी, ऑनलाइन क्रैश कोर्स ज्वाइन करके, आपने अगर कम से कम ये समझिए कि आपका जो लेक्चर ये मिलने वाला है, आपको कम से कम 200 से 250 300 घंटे का लेक्चर बना के दिया जाएगा। और अगर आपने थोड़ी सी भी मेहनत इसमें लग के कर दी तो आप बाकी लोगों से कहीं ज्यादा आगे होंगे। ठीक है, तो आप सभी बच्चों पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए। और जिनको भी क्रैश कोर्स ज्वाइन करना है यूपी कैडेट ICAR BHU का, वो सभी इस नंबर पर जो है वो ज्वाइन लिखकर सेंड करें, ज्वाइन लिखकर व्हाट्सएप करना है आपको। ठीक है, टेलीग्राम ज्वाइन करना मत भूलिएगा, टेलीग्राम पे जाके सर्च करिए तिवारी एग्रीकल्चर एकेडमी। ख्याल रखिए अपना, धन्यवाद।